إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت حاضرين مجلس نوجوان ساتھیو بزرگوں اور عزیز بچوں آج کے اس اجتماع میں جس موضوع پر آپ حضرات کے سامنے مجھے گفتگو کرنے کے لیے کہا گیا ہے ناظم اجلاس کی زبانی آپ نے وہ موضوع سماعت فرمایا توحید اور شرک دونوں جز کو ہم انشاءاللہ سمجھنے کی کوشش کریں گے اور اس کے بعد پھر اس کے مطابق اپنی زندگی کے اندر عمل کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. موضوع کا پہلا حصہ ہے توحید. سب سے پہلے ہمیں اس موضوع کو سمجھنا بہت ضروری ہے. دین کے اندر جس چیز کو سمجھنا سب سے اہم ترین ہے, جس موضوع کو جس مسئلے کو سمجھنا ہر ایک مسلمان کے لیے واجب اور ضروری ہے, یہی مسئلے توحید ہیں. آپ دیکھیں گے کہ قرآن کے اندر مشرکین کے لیے, کافروں کے لیے, منافقوں کے لیے اللہ تعالیٰ کہیں پر فرماتا ہے لا یعقلون, یہ لوگ عقل نہیں لگاتے ہیں, لا یفہمون, یہ لوگ سمجھتے نہیں, لا یعلمون, یہ لوگ جانتے نہیں. تو یہ مشرک کافروں کے لیے بول رہے ہیں, تو اس کا مفہوم یہ ہوا کہ مسلمان وہ ہے جو یعقلون عقل لگاتے ہیں, یعلمون علم رکھتے ہیں جانتے ہیں, یفہمون سمجھتے ہیں. تو یہ عقل لگانا سمجھنا جاننا ایسے ہی نہیں ہوگا کہ ہم محنت نہ کریں, جاننے کی کوشش نہ کریں, عقل نہ لگائیں اور ہمیں سمجھ میں بات آ جائے گی, تو ایسا ہونے والا نہیں ہے. تو ہمیں تو سب سے پہلے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب مقدس کے اندر اس موضوع سے متعلق جو باتیں کہی ہیں وہ باتیں ہم کس حد تک سمجھ رہے ہیں, اور ان باتوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین جو سمجھانا چاہتا ہے کیا ہم نے اسی کے مطابق سمجھا ہے کہ نہیں سمجھا ہے, یہ بات بھی بہت اہم ہے. اس لیے اس مسئلے کو ہر ایک کے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے, اور خاص طور پر ایسے موقع پر جبکہ لوگوں کے ساتھ تعلقات, باتیں ایک دوسرے کے سامنے شیئر کرنا, ایک دوسرے کے سامنے اظہار کرنا,
इतना आसान हो गया है कि एक इंसान सिर्फ क्लिक करता है और फिर दुनिया की सारी बात उसके सामने खुल करके आ जाती है। आप देखेंगे क्लिक पर शिर्क की ताइद में ना जाने कितने सारे लोग और उसके फवायद बताने वाले मिल जाएंगे। ऐसे कितने ऐसे मुसलमान आपको मिल जाएंगे कि तौहीद पर समझाने के वक्त कुरान से दलील पेश करेंगे, लेकिन वो शिर्क की ताइद में दलील पेश कर देंगे, कह देंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ु बिल्लाह आलिमुल गैब थे, ये भी कह देंगे आप हाजिर और नाजिर और सारे दलाइल कुरान से पेश करने की कोशिश करेंगे। तो ये माहौल ऐसा बना हुआ है कि ये बातें आप तक पहुंचने में सेकंड भी नहीं लगती हैं। तो ऐसे पुरफितन दौर में तौहीद को समझना हम सब के लिए और भी ज़्यादा अहम हो गया है कि हम तौहीद को अच्छी तरह से समझें, क्योंकि अगर हम तौहीद को नहीं समझेंगे तो किस रास्ते से शिर्क हमारी ज़िंदगी के अंदर दाखिल हो जाएगा हमें एहसास तक नहीं होगा। इसलिए हम इस मसले को समझने से पहले अपने दिमाग पर हमें जोर डालना होगा, तमाम चीज़ों को खाली करके हमें फोकस रखना होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद का असल मफहूम क्या है और उसका तकाजा क्या है। तो तौहीद का जो लफ्ज़ है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। तौहीद अरबी में किसी चीज़ को एक करने, एक बनाने, एक जानने को कहते हैं। तौहीद का जो माना है लफ्ज़ी एतबार से किसी चीज़ को एक करना, एक बना देना, एक मान लेना, उसको तौहीद कहा जाता है। और इस्तिलाह में तौहीद किसे कहते हैं, इस्तिलाह में यानी शरई इस्तिलाह में इस्लाम के अंदर तौहीद का क्या माना है, तो इस्लाम के अंदर तौहीद का माना ये है कि अल्लाह ताला को उसके अफ़ाल में, सबको सही से सुनना होगा, अल्लाह ताला को उसके अफ़ाल में यानी उसकी रुबूबियत, अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसकी इबादत में यानी उलोहियत में और उसके अस्मा व सिफात में एक जानना और एक मानना, इसको तौहीद कहा जाता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद का मफहूम क्या हुआ कि अल्लाह को उसकी रुबूबियत, उसकी उलोहियत और उसके अस्मा व सिफात में एक जानना। अगर लफ्जी तौर पर आप ये जुमले में कहें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानना और एक मानना, लेकिन किस चीज़ में एक जानना ये भी एक सवाल उठता है। वो तो मैंने जो रुबूबियत की बात कही, उलोहियत की बात कही और अस्मा व सिफात की बात कही, इन तीन चीज़ों में अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानना और एक मानना ये तौहीद कहलाता है। अब यहाँ पर रुबूबियत, उलोहियत और अस्मा व सिफात को समझना होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ये लफ्ज़ तो अरबी का है, रुबूबियत क्या है नहीं समझ में आने की बात, उलोहियत क्या है, अस्मा व सिफात क्या है। तो रुबूबियत, रब का लफ्ज़ हम तो सुनते ही हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारा रब है, तो इसी रुबूबियत से लफ्ज़ रब बना है। रब का माना हम क्या करते हैं, पालनहार क्या करते हैं, परवरदिगार करते हैं, है ना। और रब के बहुत सारे मानी हैं, मालिक के हैं कि वो मालिक जो अपनी मिल्कियत में कामिल तसर्रुफ का इख्तियार रखता है उसको रब कहा जाता है। वो जो तमाम चीज़ों का इंतज़ाम करता हो उसको रब कहा जाता है। तो इसी रुबूबियत से लफ्ज़ रब बना हुआ है। तो क्या माना है कि रुबूबियत में अल्लाह को एक जानना और एक मानना, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला को उसके अफ़ाल, मतलब जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के काम हैं उसमें अल्लाह ताला को एक जानना और एक मानना। अल्लाह के अफ़ाल क्या है, काम क्या है, पैदा करना, ये किसका काम है, अल्लाह का कि अल्लाह के अलावा किसी और का, अल्लाह का काम है। तो वह कि पैदा करने में अल्लाह एक है, ठीक है। रिज्क देना, तो रोज़ी देना ये अल्लाह का काम है कि अल्लाह के अलावा किसी और का काम है, अल्लाह का काम है। तो रोज़ी देने में, चूँकि अल्लाह का काम है रोज़ी देना, तो रोज़ी देने में अल्लाह को एक जानना एक मानना, ये तौहीद रुबूबियत है। इसी तरह से मौत देना, ज़िंदगी देना, बारिश बरसाना, कायनात के अंदर जितनी भी चीज़ें हम देखते हैं उन चीज़ों की तख्लीक करना यानी पैदा करना, उन तमाम चीज़ों की मिल्कियत अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है, इस बात को मानना,
और उन तमाम चीज़ों में अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुल्ली तसर्रुफ है, इस बात को मानना यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन को इसमें एक मानना और एक जानना, इसी को तौहीद रुबूबियत कहा जाता है। बात समझ में आई? तीन चीज़ों में, पैदा करने में, क्योंकि कायनात के अंदर जो कुछ भी है, हम जो कुछ देख पा रहे हैं, अपने आप को देख पा रहे हैं, आसपास ये पंखे, ये तमाम चीज़ें जितनी भी चीज़ें हैं, ये इसके अज्जा हैं, जैसे कलर है उसकी तरकीब बना करके किसी को किसी चीज़ से मिक्स करके बनाया गया, लेकिन उसका वजूद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बख्शा है। हम इसके मार्बल देख रहे हैं, इसी तरह से कितने सारे ये कागज़ हैं, ये हम जो लिबास पहने हुए हैं, ये सारी चीज़ें हैं, ये बोतल है, ये पानी है, ये सब कुछ अल्लाह ताला की क्या है, तख्लीक है। बज़ाहिर बहुत सारी चीज़ें इंसान बनाता है, लेकिन अल्लाह की बनाई हुई चीज़ का इस्तेमाल करके इंसान फिर एक दूसरी चीज़ बनाता है, तो ये हकीकत में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तख्लीक है। तो जो कुछ भी हम देख पा रहे हैं या नहीं देख पा रहे हैं, जिन चीज़ों के बारे में हमने सुना है या नहीं सुना है, उन तमाम चीज़ों का खालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसमें अल्लाह ताला तन्हा है, एक है, इस बात को मानना क्या कहा जाता है, इसको तौहीद रुबूबियत कहा जाता है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक किस एतबार से हैं कि जब अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने पैदा किया तो फिर उन तमाम पैदा करदा चीज़ों का मालिक भी तो वही होगा ना। ऐसा थोड़ी है कि अल्लाह ने पैदा किया तो मालिक कोई और है, किसी और का तसर्रुफ उसमें चलता है। जैसा कि वलियों के बारे में कहा जाता है कि अरे बारिश बरसाने के लिए फला वली मुकर्रर हैं, इसी तरह से मौत और ज़िंदगी के लिए फला मुकर्रर हैं, और गैर मुस्लिमों में अगर देखा जाए, हिंदुआना अकीदों में अगर देखा जाए, तो उनके यहाँ तो देवताओं और देवियों की तादाद बहुत ज़्यादा है, धन के देवी कुछ और हैं, फलां के देवता कोई और हैं, फलां फलां के देवता कोई और हैं, तो ये काम उनके सुपुर्द है कि एक अल्लाह रब्बुल आलमीन के सुपुर्द है। तो कायनात की तख्लीक करने वाला जब एक अल्लाह है, ऊपर वाला जब अकेला तनहा है, तो फिर उन तमाम चीज़ों की मिल्कियत उसी के पास होगी, किसी और के पास नहीं होगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन मालिक है, तो इस बात को मान लेना कि अल्लाह तनहा है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानना और एक मानना, इसी को क्या कहते हैं, तौहीद रुबूबियत कहा जाता है। एक तो पैदा करने वाली बात हो गई, दूसरी बात है कि जिन चीज़ों का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया है, उन तमाम चीज़ों का मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है, ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात ये तौहीद रुबूबियत के हवाले से कि अल्लाह ताला उन तमाम चीज़ों में कुल्ली तसर्रुफ का इख्तियार रखता है। कुल्ली तसर्रुफ का मतलब हर एतबार से, हर तरह से तसर्रुफ करता है अल्लाह ताला। अब देखिए, अल्लाह ने सूरज को बनाया, चाँद को बनाया, तो चांद का अल्लाह ने मदार जो बनाया, मनाजिल जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकर्रर किया, सूरज को इस तरह से बनाया कि वो अपने वक्त पर मशरिक से तुलू होता है, मगरिब में गुरूब होता है। चांद का भी एक मदार है कि वो पहली तारीख को चांद नज़र आता है, तुलू होता है, फिर धीरे धीरे बड़ा होता है, और उसके बाद फिर गुरूब की तरफ वो चला जाता है, महीनों भर रहता है और गुरूब हो जाता है। तो ये जो सिस्टम, और फिर आज के साइंसी तहकीकात के मुताबिक कितने सारे सैारे हैं, सैारचे हैं, कितने सारे प्लैनेट्स हैं, कितने सारे गैलेक्सी हैं, हर गैलेक्सी में सैकड़ों हज़ारों प्लैनेट्स मौजूद हैं, उन तमाम चीज़ों का तख्लीक करने वाला, पैदा करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है, और उन तमाम चीज़ों में जो सिस्टम बना के रखा है, एक सिस्टम के तहत ये तमाम चीज़ें अपने मकाम पर रवा दवा हैं, और ये तमाम चीज़ें अपने वक्त मुकर्रा पर घूम भी रहे अपने मदार पर, तो ये सिस्टम किसका बनाया हुआ है, किसी और का कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का, जाहिर सी बात है अल्लाह रब्बुल आलमीन का। तो ये जो निज़ाम अल्लाह ताला ने कायम कर रखा है, जिसको अल्लाह ताला की तदबीर कहा जाता है, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुदब्बिरुल अम्र है, हर चीज़ की तदबीर। अब निज़ाम कैसे बनाया हुआ है, रोज़ी देने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या निज़ाम बनाया कि अगर बीज डाली जाती है ज़मीन के अंदर, अल्लाह ताला ज़मीन को पहले काश्तकारी के लायक बनाने के लिए अल्लाह पहले आसमान से बारिश नाजिल फरमाता है, या फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहरें जारी कर दी हैं, वहाँ से सिंचाई की जाती है, फिर बीज जब डाली जाती है कुछ मुद्दत के बाद वो बीज, आप ज़रा सोचिए उस बीज के अंदर जो बिल्कुल बेजान है, कोई ऐसी सलाहियत है कि खुद ब खुद वो उग जाए, ऐसा तो नहीं है।
बल्कि वो बीज जब वो उसमें फटन आता है और कोपले जब जमीन को फाड़ करके ऊपर की तरफ निकलती हैं, तो आप जरा सोचिए को निकालने वाला कौन है। इन्नल्लाह फालिकुल हब्बी वन नवा, के अल्लाह रब्बुल आलमीन ही बीज को और इसी तरह से गुठलियों को फाड़ने वाला है, वही फाड़ता है। तो ये जो अल्लाह ताला ने सिस्टम बना के रखा है, ये निज़ाम बना के रखा है, तो हकीकत में अल्लाह रब्बुल आलमीन चूँकि रब है, उसकी रुबूबियत में वो वहदानियत यानी वो एक है, तनहा है, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन को इन तमाम चीज़ों में, अल्लाह ताला को पैदा करने में, मालिक बनाने में, इसी तरह से इन तमाम चीज़ों में तसर्रुफ करने में एक मानना और एक जानना, इसी को क्या कहते हैं, तौहीद रुबूबियत कहा जाता है। तो ये बात समझ में आ गई कि तौहीद रुबूबियत। अच्छा, हम जब ये जान गए कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ही खालिक है, वही मालिक है, वही मुदब्बिर है, तो इसका तकाजा क्या है? इसका तकाजा ये है कि फिर हम उस एक अल्लाह की इबादत करें, यही तो है ना भाई। हम ये अगर मान लें कि राजिक, खालिक, मुदब्बिर, मौत देने वाला, जिंदगी देने वाला, सब कुछ वही है, तो फिर हम इबादत किसी और की क्यों करें? मुशरिकीन का मसला क्या है कि मुशरिकीन, आज के ज़माने के भी मुशरिकीन, ऊपर वाला एक ही मानता है, कहते ना ऊपर वाला, ऊपर वाले नहीं कहते, ऊपर वाले बहुत सारे, देवी देवता तो मानते हैं, लेकिन कोई एक पैदा करने वाला है, कोई एक पैदा करने वाला है, कोई एक ताकत है, ये मुशरिकीन मानते हैं। यहाँ तक कि मुशरिकीन मक्का भी ये जो जिन चीज़ों के बारे में कहा गया तौहीद रुबूबियत के हवाले से, खालिक मानना, राजिक मानना, मालिक मानना, मुदब्बिर यानी तदबीर करने वाला मानना, निज़ाम का चलाने वाला मानना, ये मुशरिकीन मक्का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के पहले से भी मानते थे इन बातों को। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप ज़रा इनसे पूछिए, ये जो मुशरिकीन हैं, ये अल्लाह की इबादत करने के लिए तैयार नहीं है, तो ज़रा इनसे पूछिए। वला इन सअलतहुम मन खलक़स समावाती वल अर्ध, अगर आप इनसे पूछेंगे कि आसमान और ज़मीन को किसने पैदा किया है, लयकूलुन्नल्लाह, तो ये ज़रूर ब ज़रूर जवाब देंगे कि अल्लाह ताला ने, यानी वो मानते थे कि आसमान और ज़मीन का खालिक कौन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन। लेकिन जब एक अल्लाह की इबादत की बात कही जाती थी तो फिर इसको वो मानते नहीं थे, वो ये कहते थे कि ये हमारे शुफा हैं, अल्लाह ताला के यहाँ पर जाकर सिफारिश करेंगे, शुफा होना इंदल्लाह कहते थे, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, कि हम इनकी इबादत इसलिए करते हैं ताकि ये हमें अल्लाह के करीब कर दें, जैसा कि आज के बहुत सारे मुसलमान कहते हैं, मुसलमानों को सही समझ अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाए, क्या कहते हैं, ये जो हमारे औलिया हैं, अल्लाह ताला से ख़ास कनेक्शन है, है ना, ख़ास कनेक्शन, ऐसा बोलते हैं ना, ख़ास ताल्लुक़ है, हम तो गुनहगार हैं, हम तो गुनाह में लतपत है, अल्लाह ताला से डायरेक्ट कैसे हमारा ताल्लुक़ जुड़ सकता है, अल्लाह से डायरेक्ट ताल्लुक कैसे जुड़ सकता है। इसलिए हम इन औलिया के दामन पकड़ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुँचेंगे, और फिर औलिया की जब इस तरह की बात आती है ताज़ीम में गुलू करते हैं, औलिया को बहुत ज़्यादा हद से बढ़ा देते हैं, फिर ये कहते हैं कि भाई ये वली है, मर गए तो इनकी कब्र को पक्की बनाई जाए, मज़ार बना दिया जाए, और फिर चादरें चढ़ाई जाए, इनके नाम पे कुर्बानी पेश की जाए, इनके नाम पे नज़र मानी जाए, और इसी तरह से दीगर खुराफात फिर यहाँ से शुरू हो जाते। वजह क्या है कि उनको वसीला बना लिया गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तक पहुँचाने का ज़रिया है, जबकि कुरान के अंदर साफ साफ तौर पर ये मुशरिकीन का अकीदा बताया गया कि मुशरिकीन इसलिए 360 बुतों की इबादत करते थे ताकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब हो सके। कुरान के अंदर सराहत के साथ बाकायदा ये बात लिखी हुई है, लेकिन मुसलमान आजकल समझने के लिए तैयार ही नहीं है कि ये बात शिर्क के अंदर आती है कि अगर किसी वली को, औलिया को बीच में वसीला माना जाए जबकि वो मुर्दा हो चुके हों, तो फिर ऐसी सूरत में ये शिर्क है, ये बात मुसलमान मानने के लिए तैयार नहीं है। तो हकीकत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को जब हम रब मानते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को रुबूबियत में, पैदा करने में, इसी तरह से मालिक होने में, इसी तरह से तदबीर में एक मानते, तो इसका तकाजा ये है कि एक अल्लाह की इबादत की जाए, किसी और की इबादत ना की जाए। तो एक अल्लाह की इबादत करने को तौहीद उलूहियत कहा जाता है, एक अल्लाह की इबादत करने को तौहीद उलूहियत कहा जाता है। मतलब इबादत की जितनी भी किस्में हैं, जितनी भी किस्में, उन तमाम किस्मों को अल्लाह के लिए ख़ास करना,
اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے خاص کرنا جائز نہیں ہے. آپ ذرا سوچئے کہ یہ بات اس قدر اہم ہے, اس قدر اہم ہے کہ سجدہ کرنے والی بات, سجدہ کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے سجدہ جائز ہی نہیں ہے. اس امت کے لیے کسی بھی قسم کا سجدہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کے لیے کرے وہ تو یہ جائز نہیں ہے. فلا تسجدوا للشمس ولا للقمر, سورج کو بھی سجدہ نہ کرو, چاند کو بھی سجدہ نہ کرو. وسجدوا للہ, سجدہ صرف اللہ کو کرو. تو سجدہ کیا ہے؟ یہ عبادت کی ایک خاص قسم ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے اس کو پھیر دینا یہ شرک ہے, توحید کے منافی کام ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنا ہے. اور یہ بات اتنی اہم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لائے تو بعض صحابہ نے آپ سے گزارش کی اور اجازت طلب کی کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے عجمی بادشاہوں کو دیکھا کہ وہ جب داخل ہوتے ہیں اپنے تخت پر جانے کے لیے تو وہاں پر جو ان کے کارندے ہوتے ہیں وہ تعظیم میں کھڑے ہو جاتے ہیں, تو آپ ہمارے نزدیک قابل تعظیم ہیں, ان سے بھی بڑھ کر ہم تعظیم کرتے ہیں آپ کی, تو ہمیں آپ اجازت دیجئے کہ جب آپ ہمارے درمیان داخل ہوں تو ہم سب مل کر کھڑے ہو کر کے آپ کی تعظیم کریں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو قیام ہے, قیام کا مطلب کھڑا ہونا, یہ بھی ایک طرح سے تعظیم ہے. عبادت در حقیقت محبت اور تعظیم کا نام ہے. اللہ تعالیٰ کو عظیم جاننا, اللہ کی عظمت کو اپنے دل کے اندر بٹھانا اور اللہ رب العالمین کے لیے اپنے دل میں شدید محبت رکھنا, ان دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہی عبادت ہے. اگر دل میں تعظیم نہیں ہے یا پھر دل میں محبت نہیں ہے تو آپ عبادت نہیں کر سکتے. مغرب کی نماز ہم اور آپ نے پڑھی, آپ کیوں آئے اپنا کام چھوڑ کر کے؟ کام سے بھی محبت ہے لیکن اس سے زیادہ محبت آپ کے دل میں اللہ کے لیے ہے, اس لیے آپ کام چھوڑ کر کے آئے. تو اللہ کی عبادت میں محبت ضروری ہے. اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کرنے کی صورت میں آپ کو دنیا اور آخرت میں نقصانات اٹھانے پڑیں گے, دنیا کے عذاب میں یا پھر آخرت کے عذاب میں آپ کو گرفتار ہونا پڑے گا. تو اس کے لیے اللہ رب العالمین کی تعظیم کرتے ہوئے کہ اللہ رب العالمین کی عظمت ایسی کہ اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں اس طرح سے بیٹھ گیا کہ فوراً ہم اللہ رب العالمین کی طرف لپک پڑتے ہیں اور نماز کے لیے آ جاتے ہیں. تو حقیقت یہ ہے کہ عبادت میں تعظیم ضروری ہے. تو اگر کوئی آئے اور اس کے بعد پھر اس کی تعظیم میں کھڑا ہو جائے تو پھر ایسی صورت میں اس طرح کا قیام, اس طرح کا کھڑا ہونا تعظیم کے لیے یہ شرک کہلاتا ہے. اور اس چیز سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. تو صحابہ کرام سے آپ نے صاف منع کر دیا کہ یہ چیز کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے, کیونکہ قیام صرف اور صرف کس کے لیے ہونا چاہیے؟ اللہ کے لیے. تو ہم جب نماز میں سب سے پہلے عبادت کے جس رکن سے ہم شروع کرتے ہیں نماز, وہ کون سا رکن ہوتا ہے؟ یہی قیام ہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں ہم کھڑے رہتے باقاعدہ ہاتھ باندھ کر کے, یا اللہ کی تعظیم میں, اللہ کی عظمت میں ہم اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کھڑے رہتے ہیں اور پھر جھکتے ہیں اور اس کے بعد مکمل طور پر جھک جاتے ہیں. یہ عبادت کی قسمیں. اسی طرح سے عبادت کی قسم کیا ہے؟ دعا کرنا. اب یہ دعا کس کے لیے ہے؟ فلا تدعوا مع اللہ احدا, کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو نہ پکارو. یعنی پکارنا صرف اللہ رب العالمین کو ہونا چاہیے, اس لیے کہ کوئی اور تو اس لائق ہے ہی نہیں کہ اس کو پکارا جائے. پکار کو کون سن سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین ہی سن سکتا ہے. اس لیے یہ جو پکارنا ہے یہ خاص اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے, کسی اور کو نہیں پکار سکتا. تو جو غیر مسلم ہیں, جو مشرک ہیں, وہ تو دیگر بہت سارے معبودوں کو پکارتے رہتے ہیں, اپنی مصیبت بتاتے ہیں ان کو پکار پکار کر,
वो फवायद मांगते हैं और नुकसानात से छुटकारे की वो अल्लाह वो गैरुल्लाह से वो इल्तिजा करते हैं। बहुत सारे मुसलमान क्या करते हैं, तौहीद के मसले को ना समझने की वजह से ये जो दुआ खालिस इबादत का एक हिस्सा है, इस दुआ के अंदर भी उन्होंने शिर्क को दाखिल कर दिया कि दुआ में या रसूल अल्लाह कहकर के उस तरह से मांगते जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगी जाए, यानी या रसूल अल्लाह पुकारते हैं और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गैबी मदद मांगी जाती है। जायज़ है, फला तदउ मा अल्लाह अहदा, किसी को भी ना पुकारो, किसी में सब आ जाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आ जाते हैं, अब्दुल कादिर जिलानी भी आ जाते हैं, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी आ जाते हैं और दीगर जितने सारे औलिया को पुकारे जो सारे के सारे आ जाते हैं अहद के अंदर, कि किसी को भी ना पुकारो, किसी में सब आ गए, भाई सिर्फ अल्लाह को पुकार सकते हैं। और अकली तौर पर भी सोचो कि दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत है, किस कदर अहम इबादत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर क्या फरमाया, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही असल इबादत है, दुआ ही असल इबादत है, दुआ ये अल्लाह ताला की खास इबादत है। लेकिन इसको भी मुसलमानों के एक तबके ने तौहीद के मसले को ना समझने की वजह से इसके अंदर शिर्क दाखिल कर दिया और फिर गैरुल्लाह को पुकारने लगे, कभी तो अल्लाह के रसूल को पुकारते, कभी तो यह गौस कह करके गौस आज़म के नाम पर पुकारते हैं और फिर अपनी मुसीबत उनके सामने बताते हैं और उनसे इल्तिजा करते हैं, उनसे फिर मदद मांगते हैं। इस अंदाज के शिर्क मुसलमानों के अंदर पाया जाता है। इबादत की जितनी भी किस्में हैं उन तमाम किस्मों को अल्लाह के लिए खास करना ये तौहीद उलूहियत कहलाता है। ये बात भी आप लोग समझ में आ गए, आप लोगों को समझ में आ गए ना कि अल्लाह की इबादत की जितनी भी किस्में हैं उन तमाम किस्मों को अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए खास करना, ये तो तौहीद का दूसरा हिस्सा था। तौहीद का जो तीसरा हिस्सा है वो है अल्लाह के बेहतरीन अच्छे अच्छे नाम हैं, उन नामों के ज़रिए से अल्लाह की बुलंद तरीन सिफात का पता चलता है। अल्लाह के अंदर जो सिफत पाई जाती है, मसलन पैदा करना, ये किसकी सिफत है, अल्लाह ही की सिफत है ना। रिज्क देना, ये किसकी सिफत है, अल्लाह ताला की सिफत है। बुलंदी, ये किसकी सिफत है, अल्लाह ताला की सिफत है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन वो मुदब्बिर है, किसकी सिफत है, अल्लाह ताला की सिफत है। अल्लाह अल कहार है, ज़बरदस्त है अल्लाह ताला, ये अल्लाह ताला की सिफत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अल अज़ीज़, गालिब है, कोई भी उसको मग़लूब नहीं कर सकते, किसकी सिफत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है। तो कुरान के अंदर बारह आप पढ़ते हैं, तकरीबन हर आयत के आखिर में या कभी कभी शुरू में या बीच में अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई सिफती नाम ज़रूर आ जाता है, कभी तो अस्समद, कभी तो अलकहार, कभी तो अलजब्बार, कभी तो अलीम, कभी खबीर, कभी बसीर, इस अंदाज के बहुत सारे नाम जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के आप कुरान में पढ़ते हैं या अहादीस के अंदर जो सही अहादीस के अंदर साबित है। तो इन तमाम सिफात में अल्लाह ताला को एक जानना और एक मानना इस तरह से कि इन तमाम सिफात में किसी को उसके अंदर शरीक ना करना, किसी को भी शरीक ना करना, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत बयान करने में हम ये नहीं कहेंगे कि फलां की तरह ये सिफत है, हम ये नहीं कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की ये सिफात हैं इंसानों की तरह है, या हम ये नहीं कहेंगे फरिश्तों की तरह है या नबियों की तरह, इस अंदाज में हम सिफात नहीं बयान करेंगे। तो इसके अंदर क्या है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात को बयान करेंगे, जिस तरह से कुरान हदीस के अंदर वो सिफात आई हुई हैं उसी तरह से बगैर किसी कैफियत बयान किए हुए, कैफियत भी नहीं बयान करेंगे। अगर कैफियत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं बताया तो हम कैफियत के बारे में कैसे जान सकते हैं। तो असल मतलब ये नहीं कि हम अल्लाह ताला की कैफियत के जाने, जैसे बहुत सारे जाहिल लोग जो इल्म नहीं रखते और अकीदे में पुख्तगी नहीं रखते हैं वो क्या करते हैं, मसलन कहा गया है अर रहमान अला अर्श इस्तवा, रहमान अर्श पर मुस्तवी है, अर्श पर कायम है। अब यहाँ पे ये एक बात कह दी गई कि अर्श पर कायम है, तो इस बात को मान लेना अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस इस्तिवा को, उसकी जो सिफत है उसके जलाल और उसकी कुदरत और उसकी आज़मत के एतबार से इस बात को मान लेना, कैसे है, किस एतबार से है, उसकी कैफियत क्या है, अल्लाह ने बताई नहीं बताई, तो ये असल बतलाना मकसूद नहीं कि अल्लाह की कैफियत क्या है, फिर कौन कौन सी कैफियत अल्लाह रब्बुल आलमीन बताता फिरेगा। इसलिए जितना बताया गया है बगैर किसी कैफियत के अल्लाह ताला की उस सिफत को मान लेना, उसमें कुरेदना नहीं,
اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آ کر جب پوچھا کہ کیف الاستواء، یہ جو اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے قائم ہے، تو استواء کی کیفیت کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، کیسے اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے؟ تو انہوں نے بہترین جواب دیا تھا. کیا جواب دیا تھا؟ الاستواء معلوم، استواء تو معلوم ہے کیونکہ قرآن کے اندر کہا گیا ہے الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی، یہ تو معلوم ہے. والکیف مجهول، لیکن استواء کی کیفیت مجهول ہے. مجهول کا مطلب ہم سے چھپایا گیا ہے، وہ کیفیت نہیں بتائی گئی ہے. والایمان به واجبون، اور اس پر ایمان لانا واجب ہے. والسؤال عنه بدعت، اور اس سلسلے میں سوال کرنا کیا ہے؟ بدعت ہے. کیفیت نہیں بتائی گئی تو ہمیں کیفیت کے پیچھے نہیں پڑھنا، اس کے اندر کوریدنا نہیں ہے. جتنا بتایا گیا بس اتنے پر مان لیا جائے، زیادہ عقل دوڑانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو صفت اصل اللہ رب العالمین کا بتلانا ہے وہ ہم سمجھ لیں. ٹھیک ہے، تو بغیر کسی کیفیت بیان کیے ہوئے اللہ تعالیٰ کی صفت کو مان لینا، اسی طرح سے بغیر کسی سے تشبیہ دیے ہوئے کہا گیا ہے کہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہے. اب ہاتھ کی کیفیت کیا ہے ہمیں نہیں پتہ، ہم اپنے ہاتھ کی طرح نہیں مانیں گے، کیونکہ لیس کمثلی شیء، اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی بھی چیز نہیں ہے. کوئی انسان، کوئی چیز، کوئی فرشتہ، کوئی نبی، کوئی رسول، یا کوئی ذرہ، کوئی پتھر، کسی بھی طرح اللہ رب العالمین کی طرح کوئی بھی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو جب اللہ رب العالمین کی طرح کوئی بھی چیز نہیں ہے، ہمیں یہ بتایا کہ اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہیں، یہ بھی بتایا کہ دونوں ہاتھ اللہ رب العالمین کے دانے ہیں، ہمارے رائٹ لیفٹ ہوتے ہیں لیکن اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ دانے، ہم اب عقل نہیں دوڑائیں گے کیسے دانے ہیں دونوں ہاتھ، ہاتھ ہے تو کیسے ہماری طرح ہے کیا؟ اس میں عقل لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے ہاتھ ہے یہ بتا دیے گئے، ہم مان لیں، اس کی کیفیت کے پیچھے نہ پڑے اور نہ ہی اپنی طرح تسبیح دے کر کے ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہماری طرح ہاتھ ہیں. تو بغیر کسی تسبیح دیے ہوئے کسی سے، اسی طرح سے بغیر کسی صفت کا انکار کیے ہوئے. بعض لوگ ایسے بھی اس امت کے اندر گمراہ فرقے وجود میں آئے کہ اللہ رب العالمین کے بعض صفات کا انہوں نے انکار کر دیا، کہا کہ نہیں اللہ تعالیٰ کی صفت نہیں ہو سکتی، یا اگر اللہ تعالیٰ کی صفت ہوگی تو اللہ تعالیٰ کے اندر نقص پیدا ہو جائے گی، تو انسانوں کی طرح صفت لگ رہی ہے، اس انداز کی بات کہہ کر کے وہ علم کے حقائق تک نہ پہنچ کر کے بس اپنے عقل کو دوڑا دیا اور کہہ دیا کہ یہ صفات کو ہم نہیں مانیں گے. پھر اس کے اندر تعویل کرتے ہیں، نہیں یہاں پر مراد یہ ہے، یہاں پر مراد یہ ہے، اللہ کا ہاتھ بتایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت مراد ہے، اس انداز کی بات کہہ دیتے ہیں، حالانکہ صاف صاف لکھا ہوا ہاتھ. تو اس طرح کے اس چیز کو تعویل کرنے کی یا اس چیز کا انکار کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، جس انداز میں بتایا کہ اس انداز میں مان لیا جائے، بغیر کسی کیفیت بیان کیے ہوئے، بغیر کسی سے تشبیہ دیے ہوئے، بغیر کسی صفت کا انکار کیے ہوئے اور بغیر کسی تعویل کیے ہوئے، ہم ان صفات کو من عن قرآن و حدیث میں جیسا بتایا گیا ویسے ہم مان لیں اور یہ کہیں کہ اللہ رب العالمین کی صفت ہے، تو اس چیز کو کیا کہا جاتا ہے؟ توحید اسماء و صفات. جو پہلے دو بتایا گیا نا، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، تو اصل میں یہ ربوبیت الوہیت اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے ذریعے سے ہمیں پتہ ہوگا. اللہ رب العالمین کے افعال کے بارے میں کیسے پتہ چلے گا؟ خالق سے پتہ چلے گا کہ وہ پیدا کرنے والا ہے، رازق سے پتہ چلے گا کہ وہ رزق دینے والا ہے. تو توحید الوہیت اور توحید ربوبیت کو اگر ہمیں سمجھنا ہوگا تو اللہ رب العالمین کے جو بہترین نام ہیں قرآن کے اندر، اس کا معنی اور مطلب بھی ہمیں سمجھنا ہوگا. یہ تو توحید کا مفہوم مختصر پر آپ کے سامنے بیان کیا گیا ہے. اچھا، اللہ رب العالمین کے ایک ہم مانتے ہیں، ہے نا، اللہ تنہا ہے، یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، کوئی ہم پلہ نہیں ہے، کوئی ساجدار نہیں ہے، کوئی برابری کرنے والا بھی نہیں ہے. اللہ رب العالمین اپنے افعال میں، عبادت میں، اسماء و صفات میں تنہا ہے، یکتا ہے، اسی کو توحید کہا جاتا ہے. توحید کا مفہوم سمجھ لینے کے بعد جو سب سے اہم چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ توحید کی ہماری زندگی کے اندر اہمیت کیا ہے. کیونکہ ہم کسی چیز کو جب اہمیت دیتے ہیں تو اسی اعتبار سے پھر ہمارا ریئیکشن ہوتا ہے، ہے نا. اپنی زندگی کے اندر کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ماں باپ بھی آپ کے، اولاد بھی ہیں، تو کبھی کبھار اولاد آپ کے لیے زیادہ اہم ہو جاتے ہیں، ماں باپ کو بھی چھوڑ دیتے ہیں،
फिर कभी ऐसा भी होता है कि माँ बाप आपके लिए अहम हो जाते हैं, तो जिस चीज़ को आप अहमियत देते हैं फिर उसी एतबार से आपकी ज़िंदगी के अंदर रिएक्शन होता है, आप फिर उसी एतबार से काम करते हैं, आपकी ज़ात से उसी एतबार से उससे उस चीज़ के साथ रवैया इख्तियार किया जाता है। तो तौहीद के बारे में जब हम जान गए कि तौहीद ही असल है हमारी ज़िंदगी के अंदर, तौहीद ही असल है, तो असल में तौहीद की अहमियत क्या है, तो तौहीद की अहमियत ये है कि तौहीद के मुकाबले में जो शिर्क है उसकी कोई हकीकत नहीं है और तौहीद की हकीकत है। शिर्क और तौहीद में सबसे बुनियादी तौर पर जो फ़र्क है कि तौहीद सच्चाई पर मबनी है और शिर्क झूठ पर मबनी है। अगर ये बात मुशरिकीन को समझ में आ जाए कि ये शिर्क झूठ पर मबनी है तो कभी वो शिर्क ना है, मतलब अल्लाह ताला ही इबादत के लायक है, ये बात सच है ना, अल्लाह के अलावा जो कोई भी जिसकी भी इबादत की जाती है वह इबादत के लायक नहीं है, तो ये बात सच है कि झूठ है? अल्लाह के अलावा जिसकी भी इबादत की जाती है वह इबादत के लायक नहीं है, तो ये बात तो सच है लेकिन इबादत के लायक नहीं है। अगर जो लोग ये मानते हैं कि ये इबादत के लायक हैं तो ये बात सच है कि झूठ है? जो लोग मानते हैं कि इबादत के लायक है अल्लाह के अलावा कोई और भी, तो ये बात क्या है? झूठ है। दुनिया के अंदर इससे बड़ी झूठी बात और नहीं हो सकती, इसलिए कहा गया है वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाहि अल-कज़िब, उससे बड़ा जालिम और कौन हो सकता है जो अल्लाह पर झूठ बांधता है, कहता है कि अल्लाह के अलावा कोई और भी इबादत के लायक है। इतनी बड़ी झूठी बात अल्लाह ताला की तरफ मंसूब की जाती है कि एक अल्लाह जो वही इबादत के लायक है और यही बात बरहक है, यही हकीकत पर मबनी बात है, और इसके अलावा जिनकी भी इबादत की जाती है ये सब झूठ है, इफ्तरा पर्दाजी है, लोगों के वो नाम रख दिए गए हैं जो नाम लोगों ने अपने तौर पर वो बना लिए हैं, किसी को तो उज्जा बना दिया गया, किसी को हुबल बना दिया गया, किसी को लात बना दिया गया, और आज के हमारे समाज के अंदर आसपास देखेंगे तो फिर 37 करोड़ देवी देवताओं की बात भी की जाती है कि नहीं, कही जाती है ना, तो ये सारे नाम गढ़ लिए गए, रख दिए गए, और ये समझ लिया गया कि ये भी माबूद है। हालांकि माबूद कैसे बन सकते हैं, हम इसके बारे में आप देखेंगे, कोई पैदा होता है, कोई जंग लड़ता है, किसी की बीवी है, कोई तो खाना भी खाता है ना, ईसा अलैहिस्सलाम और मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया कुरान में, काना या कुलानी ताम, ये दोनों तो खाना खाते थे, कैसे माबूद हो सकते हैं? यानी माबूद वो हो जो किसी का मोहताज ही ना हो। अब ये खाने का मोहताज है, ये माबूद बन सकता है? जो खाने का मोहताज जो माबूद बन सकता है? अल्लाह वो है जो असमद है कि हर कोई उसका मोहताज है, वो किसी का मोहताज नहीं है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला की तौहीद की अहमियत को समझना हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तौहीद की अहमियत में सबसे पहले यही बात हमारे दिमाग में आना चाहिए कि अल्लाह एक है, उसी की इबादत होनी चाहिए। ये बात दुनिया की सबसे सच्ची बात है, और अल्लाह के अलावा कोई और भी माबूद है इस बात को मानना दुनिया की सबसे बड़ी झूठी बात है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इससे बड़ा जालिम और कोई नहीं हो सकता है जो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन पर झूठ बांधे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कोई शरीक नहीं। तौहीद की अहमियत यह है कि तौहीद ही की वजह से अल्लाह ने कायनात पैदा फरमाया। इंसानों की तख्लीक भी किस वजह से हुई? इंसानों की तख्लीक किस वजह से हुई? तौहीद ही की वजह से। अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फरमाता है, उमा खलक़्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन और इंसान को इसीलिए पैदा किया ताकि वो मेरी इबादत करे, मेरी इबादत करे। अल्लाह की इबादत करना इन अल्लाह रब्बुल आलमीन को रुबूबियत में एक जानना, एक मानना, और उसके मानने के बाद फिर अल्लाह ताला की इबादत में अल्लाह को एक जानना और एक मानना, ये क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करना है। तो
تو اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا؟ اپنی عبادت کے لیے. تو ہماری پیدائش کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے پیدا کیے جانے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادت, یعنی اللہ رب العالمین کی توحید. اللہ رب العالمین نے بہت سارے نبیوں کو بھیجا جو انسانوں میں بہت زیادہ اعلیٰ قسم کے انسان تھے, جن کے پاس دماغ, جن کے الفاظ میٹھے, جن کی بول میٹھی ہوتی تھی, جو درست بولتے تھے, قوم میں سب سے بہتر ہوتے تھے اور انتہائی شریف انسان ہوتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ایسے شریف انسانوں کو اور انسانوں میں افضل ترین انسانوں کو ہر قوم میں, ہر بستی میں بھیجا. اور بھیجنے کا مقصد اللہ تعالیٰ نے کیا بتایا؟ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. تحقیق کہ ہم نے ہر امت کے اندر رسول بھیجا. مقصد کیا ہے؟ کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور طاغوت کی عبادت سے بچ جاؤ. کل ما عبد من دون اللہ فهو طاغوت. اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے وہ طاغوت ہے. پتھر کی عبادت کی جاتی ہے وہ بھی طاغوت ہے. اگر بت کی عبادت کی جاتی ہے وہ بھی طاغوت ہے. قبر کی عبادت کی جاتی ہے وہ بھی طاغوت ہے. چاند سورج کی عبادت کی جاتی ہے وہ بھی طاغوت ہے. شجر درخت کی عبادت کی جاتی ہے, ندی نالے پر نالے سمندروں کی عبادت کی جاتی ہے, آگ کی عبادت کی جاتی ہے, یہ سب کیا ہے؟ طاغوت ہے. تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کیوں بھیجے گئے؟ ایک اللہ کی عبادت تاکہ لوگ کرنے لگے اور طاغوت کی عبادت سے بچ جائے. اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے بے شمار نبیوں کو بھیجا, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بھی کیا بتایا گیا؟ توحید بھی بتایا گیا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے اندر جب آپ سے کہا گیا کہ آپ لوگوں میں اعلان کر دیجئے, توحید کا اعلان کیجئے, تو آپ کہتے تھے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو, لا الہ الا اللہ کہہ دو, کامیاب ہو جاؤ گے. یعنی لا الہ الا اللہ کہہ دو کا مطلب زبان سے نہیں, اس کو مانو کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. تو چونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ کی عبادت کو صرف تسلیم کر لینا وہ ہے کہ 360 بتوں کو چھوڑنا ہوگا, کیونکہ پہلے کیا کہا گیا؟ لا الہ, نہیں ہے کوئی معبود. یعنی یہ جو 360 تمہارے معبود ہیں یہ معبود نہیں. کون ہے پھر؟ الا اللہ, اللہ عبادت کے لائق صرف کون ہے؟ اللہ ہے. تو اس بات کو مان لینا, یہ مشرکین کے لیے یہ ان کے عقیدے کے خلاف بات تھی, اور بہت بڑا ان کے لیے یہ چیلنج تھا ان کے لیے کہ ایک الہ کو کیسے مان لیں. اور کہتے بھی تھے کہ اجعل الالہت الہ واحدہ, کہ اس نے اتنے سارے معبود کو ایک ہی معبود بنا دیا. 360 ہم بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور کہتے ہیں ایک اللہ کی عبادت کرو, یہ کیسی بات ہے؟ شیعون عجاب کہتے تھے, یہ تو بڑی تعجب خیز بات کر رہے ہیں کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کیسے کریں, اتنے سارے ہمارے معبود ان کو چھوڑ دیں. تو اس انداز کی عجیب ترین بات کہتے تھے وہ. تو اللہ رب العالمین کی توحید کی اہمیت یہ ہے کہ اپنی زندگی کے اندر اللہ رب العالمین کی توحید کو اس طرح سے سمجھنا اور اس کی اہمیت کو اس انداز میں سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے اثرات ہماری زندگی کے اندر نظر آئے. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی بعثت بھی اسی مقصد سے ہوئی تھی. یہ توحید کی اہمیت کے تعلق سے کچھ باتوں میں, بہت ساری اہمیتیں ہیں قرآن کے اندر. خود آپ قرآن پڑھیں گے, سمجھ کر کے آپ قرآن پڑھیں, تاکہ بہت سارے مسائل تو آپ سیکھیں گے ہی, لیکن سب سے اہم ترین مسئلہ جو آپ کو قرآن کے اندر بے انتہائی شفافیت کے ساتھ اور بغیر کسی ملاوٹ کے آپ کو ملنے والی چیز ہے, وہی توحید کا مسئلہ ہے. ہر چیز آپ کو قرآن سے صاف و شفاف ملے گا, لیکن سب سے زیادہ جس چیز کو آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے قرآن سے, وہ توحید ہی ہے. تو آپ قرآن کو سمجھ کر کے پڑھیں تو توحید کے بہت سارے مسائل کو آپ سمجھیں گے. تقاضا کیا ہے توحید کا؟ توحید کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں صرف اللہ کی عبادت کریں, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں. یہ پہلا تقاضا ہے توحید کا, تقاضا یہی ہے. اور اللہ رب العالمین نے کئی مقامات پر فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ فَاعْبُدُونِ. ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے رسولوں کو بھیجا اور ان کی طرف یہی ہوئی تھی کہ میرے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے, لہذا تم میری ہی عبادت کرو. تو اللہ تعالیٰ کی توحید کو جان لینے کے بعد تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کریں ہم. تو پھر یہاں پر سوال اٹھتا ہے کہ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ زندگی کا ہر کام, جس کام کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے اور جس سے راضی ہو جاتا ہے وہ عبادت ہے اور وہ ہم سے مطلوب ہے. یہاں تک کہ
दाएं करवट पे सोना, ये क्या है? इबादत है कि नहीं? दाएं करवट पे सोना क्या है? इबादत है। अब जरा सोचिए कि आप सोने जा रहे हैं, अगर आम ऐसी हालत में आप सोए, मोमिनों के अलावा दीगर लोग सोते हैं, तो एक आदत होती है। लेकिन जब आप उस आदत को बदल करके दाएं करवट पे सो जाती, तो वही आदत आपकी क्या बन जाती है? इबादत बन जाती है। तो आप जरा सोचिए कि ये इबादत है। आप जब बैतुल खला में जाते, टॉयलेट में जाते हैं, तो उससे पहले जो आप दुआ पढ़ते हैं, तो आपका दुआ पढ़ना ये इबादत है। बैतुल खला से निकलना, दुआ पढ़ते हैं आप, ये आपके लिए इबादत बन जाती है। ज़रा सोचिए, गोया के ज़िंदगी के तमाम उमूर में हमसे वो काम मतलूब है जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो जाए और जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद फरमाए, तो ऐसे वो तमाम काम इबादत कहलाते हैं। तो तकाजा ये है कि ज़िंदगी के अंदर हम अल्लाह ताला की इबादत करें। दूसरा अहम तरीन तकाजा ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम को हम अपनी ज़िंदगी के अंदर नाफिज करें। अल्लाह का हुक्म आ जाए तो उससे बड़ा, उससे अहम तरीन और उससे बड़ी चीज़ और कोई नहीं। और यहाँ पर इंसान के लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा रुकावट बनती है, वो इंसान की ख्वाहिशात है। अल्लाह के हुक्म को नाफिज करने में इंसान की ज़िंदगी में जो चीज़ सबसे ज़्यादा रुकावट बनती है, वो क्या है? इंसान की ख्वाहिशात। इसलिए इंसान अल्लाह के मुकाबले में जब अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करता है, गोया कि अपनी ख्वाहिश को वह माबूद बना लेता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मुखातब करके, अफरअयता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवा, उस शख्स के बारे में आपका क्या ख्याल है कि जिसने अपनी ख्वाहिशात को माबूद बना लिया? तो माबूद तो हम अल्लाह को मानते, ख्वाहिशात को कैसे माबूद है? माबूद का मतलब ये होता है कि उसकी हर बात मानी जाए। लेकिन जब हम अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चलते हैं, अपने दिल की बात मानते हैं, अपने मन की बात मानते हैं, तो गोया कि अल्लाह के मुकाबले में हम अपनी ख्वाहिश को रखते हैं, अपने दिल को रखते हैं, अपनी मर्जी को रखते हैं। तो अल्लाह तो माबूद है कि उसकी बात माननी चाहिए कि अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चलनी चाहिए। यकीनी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के मुताबिक हमें चलना चाहिए। तो अल्लाह के अहकाम को नाफिज करना ये तौहीद का सबसे अहम तरीन तकाजा है। अब ज़रा सोचिए कि इसकी अहमियत किस तरह से है कि अल्लाह ताला जब जिस तरह से जो हुक्म दे आपके सामने, अल्लाह का जो भी हुक्म आ जाए, फौरी तौर पर आप उसको मानें। और इस बात को हम अगर अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से समझने की कोशिश करते हैं, सहाबा किराम की ज़िंदगी से समझने की कोशिश करते हैं, तो हमें ये बात अच्छी तरह से समझ में आती है कि तौहीद का तकाजा है कि अल्लाह जब जिस तरह से जो हुक्म दे फौरी तौर पर उस हुक्म को लागू करें। अगर कहे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हालांकि वह हुक्म तो नहीं अभी, कि तुम्हारे बेटे की गर्दन पर छुरी चला दो, अल्लाह का हुक्म है, तो फिर बिला चूचरा बेटे की गर्दन पर छुरी चलाई गई कि नहीं चलाई गई? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चलाया छुरी, क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद को और तौहीद के तकाजे को अच्छी तरह से जानते थे कि अल्लाह को माबूद मान लेने का मतलब ये है कि अल्लाह जब जिस तरह से जो हुक्म दे उस तरह से उस हुक्म को फौरी तौर पर अमल में लाया जाए। यही दर हकीकत तौहीद है और तौहीद का तकाजा है। और तौहीद के तकाजे को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने लख्त जिगर को, जबकि वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे अपने बेटे से, उन्होंने क्या किया? अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चला दी। तो ये तकाजा एक ये है, चूँकि ये मौजू वाकई बहुत वक्त तलब मौजू है और इसको समझने की जरूरत, हालांकि ये दर्स का मौजू ये आप लोगों के उभारने के लिए है। हर मस्जिद में एक दो साल तक ये दर्स कंटिन्यू होना ही चाहिए लोगों के दरमियान, एक दो साल तक, ताकि मुकम्मल तौर पर सबको तौहीद का मसला समझ में आ जाए। मैं दो तीन मिनट में शिर्क का मामला मैं समझा देता हूँ। तौहीद का मसला तो आप समझ गए ना, तौहीद उलूहियत, तौहीद रुबूबियत और तौहीद अस्म व सिफात। चूँकि वो समझ गए तो शिर्क का मामला आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। उन तीनों में क्या बात कही गई थी कि अल्लाह को एक मानना और एक जानना। अब उन तीनों में अल्लाह के साथ किसी और को शरीक कर देना, ये शिर्क कहलाता है। मसलन मिसाल के तौर पर मैंने कहा था, जैसे पैदा करना, अब पैदा करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है ना,
किसी और को अगर पैदा करने वाला मान लिया जाए ये शिर्क है। रिज्क देना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है, किसी और को अगर रोजी देने वाला मान लिया जाए तो ये शिर्क है। तो ये अल्लाह ताला के काम में किसी को शरीक करना शिर्क कहलाता है। इसी तरह से अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक करना, मैंने कहा कि अल्लाह इबादत की जितनी भी किस्में हैं वो अल्लाह के लिए खास करना, अगर वो इबादत की किस्मों को किसी और के लिए खास करते हैं तो ये क्या कहलाता है, शिर्क कहलाता है। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अस्मा व सिफात हैं, अल्लाह ताला की सिफात जैसी सिफात किसी और शख्सियत या ज़ात में मानना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात जैसी सिफात किसी और शख्सियत में मानना, अल्लाह के रसूल में मान लेना, आलिमुल गैब कौन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर आलिमुल गैब मान लिया जाए तो गोया कि अल्लाह की सिफात जैसी सिफात किसको बना दी गई, किसके अंदर मान ली गई, अल्लाह के रसूल के अंदर। गौस जिससे मदद तलब की जाए वो कौन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अब गौस आज़म यानी गौस कह दिया जाए अब्दुल कादिर जीलानी को तो ये अल्लाह की सिफात जैसे सिफात मान लिया गया, ये क्या है, शिर्क है। तो वो जो तौहीद की तीन चीज़ें आपको समझाई गई जिसके अंदर कहा गया कि एक अल्लाह को मानना या अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक मानना और एक जानना वो तौहीद कहलाता है, और अगर उसमें किसी को शरीक ठहरा दिया जाता है तो शिर्क कहलाता है। और शिर्क सबसे ख़तरनाक है, कैसे ख़तरनाक है कि इस दुनिया के अंदर जितने भी जराइम पाए जाते हैं, जितने भी गुनाह पाए जाते हैं, उन तमाम गुनाहों में सबसे बदतरीन सबसे ज़्यादा बदबूदार गुनाह अगर कोई है तो यही शिर्क है। इतना बदबूदार गुनाह है ये कि इन्नमल मुशरिकून नजसुन कहा गया कि मुशरिकीन यानी शिर्क करने वाले ये नापाक होते हैं। इतना बदतरीन गुनाह है कि कहा गया जुल्म अजीम है ये, इतना बदतरीन गुनाह है कि अगर इस गुनाह पर रहते हुए किसी की मौत आ जाती है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस पर जन्नत हराम हो जाती है। तो ये शिर्क की कबाहत है, तो हमें शिर्क को भी समझने की ज़रूरत है। ये मुख्तसर तौर पर आपको समझा दिया गया, वरना शिर्क की बहुत सारी किस्में हैं जो कौली तौर पर ज़बानी तौर पर शिर्क हो जाता है। कभी कभार अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में कोई ऐसी बात कह देते हैं जो उसके लायक नहीं है तो वो शिर्क हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक ने कहा कि जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, माशा अल्लाहु वसीता, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमले को भी शिर्क कहा कि इस तरह से मत कहो कि जो अल्लाह चाहे और मैं चाहूँ, बल्कि ये कहो माशा अल्लाहु सुम्मा सीता, जो अल्लाह चाहे फिर आप चाहे, यानी अल्लाह की चाहत के साथ मेरी चाहत को मत मिलाओ वरना ये शिर्क हो जाएगा। तो कभी कभार ज़बानी तौर पर भी आपका शिर्क हो सकता है, कभी तो आपके अमल से भी शिर्क हो सकता है। लिहाजा शिर्क की किस्मों को भी समझने की ज़रूरत है। इसी तरह से मुसलमानों के दरमियान शिर्क के बहुत सारे चोर दरवाजे पाए जाते हैं, उन तमाम चोर दरवाज़ों को भी समझने की ज़रूरत है और ख़ुद तौहीद पर कायम रहने की हमें बाकायदा तौर पर अपने अंदर वो जज्बा होना चाहिए। और इसी तरह से शिर्क के जितने भी दरवाजे हैं या शिर्क की जितनी भी किस्में हैं उन तमाम किस्मों से बचना लाजमी तौर पर ज़रूरी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो तौहीद की दौलत मिली हुई है अल्लाह ताला मज़ीद तौहीद को समझने की तौफीक अता फरमाए, तौहीद के तकाज़ों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, एक अल्लाह की इबादत करने की, उस अल्लाह की मारिफत हासिल करने की और ज़िंदगी की आखिरी सांस तक अल्लाह ही की इबादत करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें शिर्क से महफूज रखे। आमीन वाखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।